ओ नो, ये क्या है? ये तो एनिमल्स हैं। ओ नो, ये यहाँ क्या कर रहे हैं? ये तो बहुत ही गंदे जानवर हैं। ओ ये देखो शेर। ओ ये देखो बेबी का पापा यहाँ क्या कर रहा है? ओ नो, ये तो मिट्टी में दबे हुए हैं। ओ नो, ये तो जानवरों ने घेर रखा है इनको। ये देखो तेंदुआ। ओ नो, ये तो बहुत ही खतरनाक जानवर हैं। इनको तो जंगल में रहना चाहिए। ये देखो भालू। ओहो, इनकी तो हेल्प करना पड़ेगी। ये तो बहुत ही खतरे में है। ओ वाह, ये देखो बंदर भी है यहाँ पर। ओ ये देखो बेबी। बेबी तो बहुत उदास बैठे हुए हैं, रो रहे हैं बेबी तो यहाँ। ओ नो, बेबी रोया नहीं करते। चलो तुम्हारे पापा की हेल्प करते हैं। अभी जाते हैं उनको बचाने के लिए। बचा कर लाएंगे। ओ ये देखो दुकान, ये तो सुपरमैन है। ओ सुपरमैन, ये देखो बहुत सारे टॉयज रखे हुए हैं। ये देखो गन रखी हुई है। चलो गन को लेकर चलते हैं, उन एनिमल को भगाएंगे और बेबी के पापा मम्मा को बचाएंगे। वाह, ये देखो गन। चलो उसको लेकर चलते हैं बच्चों। जब तक सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब। ये देखो, ये मारो इसको। मारो, ये गंदा एनिमल से मारो उसको। ये देखो एक और है, सारे एनिमल्स को मारो। भगा उनको यहाँ से, बहुत ही गंदे एनिमल्स है, जंगल ले जाना पड़ेगा इनको। वाह, चलो मारो और मारो उसको। ये देखो तेंदुआ है, इसको ही मारो। वाह, ये देखो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये देखो उसको भी मारो, बहुत बढ़िया। गन्ने इनको सभी को भगा दिया है। वाह, ये देखो। चलो इनकी जिनको जंगल लेकर जाएंगे, गन को जाकर रख देते हैं। वाह, चलो डंपर ट्रक में लोड करके इनको जंगल ले जाएंगे। जल्दी करो जल्दी। वाह, ये देखो शेर। चलो इसको ट्रक में रख देते हैं। ये देखो डंपर ट्रक, इसमें रख देते हैं ये शेर। ओहो, ये देखो क्या है? तेंदुआ। चलो इसको भी रख देते हैं। ये भी बहुत खतरनाक जानवर है। वाह, ये देखो क्या है? ये तो पिग है। ये भी खतरनाक है, जंगल का पिग है ये। ओ ये देखो गैंडा हाथी। सारे एनिमल्स बहुत खतरनाक हैं, इनको जंगल में रहना चाहिए। चलो तुम जंगल जाओ। ये लोग ट्रक में रखकर इनको जंगल छोड़ने चलते हैं। वाह, चलो चलो जल्दी जाओ। ये देखो बंदर, ये तो काले मुंह का बंदर है। इसको भी छोड़कर आते हैं। वाह, चलो जाओ जाओ। ओ नो, ये क्या है? जेसीबी। जेसीबी, तुमने बेबी को क्यों लटका रखा है? चलो उनको उतारो, नीचे उतारो उसको। ये तो गंदी बात है, जेसीबी इनको उतारो नीचे। वाह, ये तो बहुत सुंदर परी है। ये देखो परी भी बहुत सुंदर है। चलो इसको वहाँ रख देते हैं। एक और बेबी है, उसको भी लेकर आएंगे। वाह, सब्सक्राइब कर लो बच्चों, तब तक सब्सक्राइब। ये देखो बहुत ही सुंदर परी बेबी है ये। चलो जेसीबी, इसकी मम्मा पापा की हेल्प करते हैं, मिट्टी हटाते हैं। जल्दी चलो जल्दी। वाह, ये देखो मिट्टी हटाते हैं यहाँ से। हटाओ यहाँ से मिट्टी। वाह, ये देखो और हटाओ। ओ ये देखो बहुत सारी मिट्टी लगी हुई है यहाँ तो। चलो हटाना पड़ेगा। वाह, ये देखो हट गई मिट्टी। वाह, चलो इसको वहाँ रख देते हैं। बहुत बढ़िया है ये। वाह, मम्मी पापा आ गए इसके बेबी के। वाह, ये देखो बेबी खुश हो गया। वाह, बेबी की मम्मा को भी निकालना पड़ेगा, वो भी मिट्टी में दबी हुई है। ओ ये देखो इस मोबाइल फोन। वाह, ये टोपी लगा देती है इसको। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लग रहा है ये। वाह, ये देखो बेबी की मम्मा, इसको भी निकाल लेते हैं। चलो परी बेबी के पास रख देते हैं इसको। वाह, ये तो बहुत सुंदर है। वाह, ये देखो परी बेबी, चलो आओ आगे आ जाओ। वाह, ये देखो मोबाइल, लो अपना मोबाइल ले लो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वाह, ये तो बहुत अच्छा लग रहा है। ये देखो, ये तो परी बेबी है। ओ ये देखो क्या है ये? कैप्टन अमेरिका। ओ हल्क। हल्क, तुम यहाँ क्या कर रहे हो कार पर? ओला कार पर क्यों बैठे हो? चलो नीचे बैठ जाओ। वाह, ये देखो बहुत बढ़िया। ये देखो दूसरी कार रखी हुई है, ओला कार रखी हुई है। ओ जेसीबी, थैंक यू जेसीबी हेल्प करने के लिए। चलो यहाँ से जाओ, तुम जाओ। ओ ये क्या है? ये तो थानोस है। जाओ थानोस यहाँ से अपनी स्कूटी लेकर। वाह, ये देखो पैरट, तुम घर पर क्या कर रहे हो पैरट? तुमको तो जंगल में जाना चाहिए। चलो उड़ जाओ जाओ। वेरी गुड, वेरी गुड। बात मानने के लिए बहुत बढ़िया। ये देखो कार्स। वाह, घर में कार रखी हुई है, चलो बाहर निकालो इनको। वाह, ये बहुत बढ़िया कार्स हैं। और ये देखो एनिमल ट्रक। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? इसमें तो टाइगर है। चलो उसको जंगल ले जाओ। जाओ जल्दी फटाफट जंगल ले जाओ उसको। बहुत बढ़िया। चलो कार्स की रेस लगाते हैं, देखते हैं कौन सी कार जीतती है। वाह, ब्लू कलर। ओ नो, इसने तो रोक लिया है कारों को। ओ यू नो, ये क्या है? ये तो डोरीमोन है। एलिफेंट। वाह, ये तो बहुत बढ़िया टॉयज है। देखते हैं एलिफेंट को चलाते हैं। और ये देखो ट्रेन भी रखी हुई है। ओ एलिफेंट, चलो इसको चालू करते हैं। ये तो बहुत बढ़िया। ओ नो, रुको रुको एलिफेंट, पत्ती तोड़ो क्या? तुम तो बहुत ताकतवर हो। अरे रुको, बाहर चलाओ इसको, बाहर चलाओ। ये देखो जा रहा है, ये तो बहुत बढ़िया लग रहा है। वाह, ओहो ये देखो डोरीमोन को किसने पलटा दिया। चलो इसको सीधा करते हैं। वाह डोरीमोन, वाह यार डोरीमोन बहुत बढ़िया ढोल बजाता है। चलो बच्चों के लिए ढोल बजाओ, बहुत बढ़िया लग रहे हो डोरीमोन, तुम तो बहुत अच्छा बजाते हो। ये देखो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
ये देखो डोरेमोन बहुत अच्छा बजाता है। और ये देखो क्या है, यहाँ तो बहुत सारे टॉयस हैं। ये देखो वो ट्रेन, चलो ट्रेन को चालू करते हैं। ये तो पैसेंजर ट्रेन है, वाह ये तो बहुत बढ़िया लग रही है ट्रेन। ये देखो ट्रेन की हॉर्न बजा रही है ट्रेन, बहुत बढ़िया, वाह। चलो बच्चों जब तक सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब। ये बहुत बढ़िया ट्रेन चलती है, लाइक कर देना बच्चों, लाइक। और ये देखो पिजन, पिजन भी चलता है यहाँ तो, बहुत बढ़िया लग रहा है पिजन, वाह। ओहो वो पिजन कहाँ जा रहा है? ओ नो, पिजन तो यहीं के ही घूम रहा है। और रुको ट्रेन, रुको रुको ट्रेन आ रही है, ट्रेन, ओहो बच गया पिजन, बच गया, वाह पिजन समझदार है। बच्चों सब्सक्राइब कर लो। ओ ये देखो बुलेट ट्रेन, हेलीकॉप्टर और स्पाइडरमैन, वाह बुलेट ट्रेन को चालू करते हैं। ये देखो बुलेट ट्रेन, ये क्या हो गया बुलेट ट्रेन में? ओहो इसको चालू करके देखते हैं। ओ नो, क्यों नहीं चल रही है? ओहो चल गई, वाह बहुत बढ़िया, बहुत फास्ट चलती है ये तो। ये बुलेट ट्रेन है, बहुत फास्ट चलती है, वाह। ये देखो बहुत बढ़िया चल रही है बुलेट ट्रेन, वाह। ये देखो कितनी बढ़िया चलती है बच्चों। चलो बच्चों हेलीकॉप्टर को उड़ाकर देखते हैं। हेलीकॉप्टर बहुत बढ़िया है, वाह। और रुको रुको, कहाँ जा रहे हो भाई? उड़ना है तुमको, ये देखो, वाह बहुत बढ़िया। सब्सक्राइब कर लो बच्चों, सब्सक्राइब। टेक केयर बच्चों, मिलेंगे अगले वीडियो में, बाय बाय।